डक्की भाई आए हुए हैं इधर, ये बैठे हैं। ये और नस्ल है, ये डक्की भाई की और नस्ल है ये। हाँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। यार आज का व्लॉग है कि हमने जाना है आज मंडी, मुल्तान मंडी, कबूतर मंडी लगी होगी। आज इतवार का दिन है तो मुल्तान में जो है ना आज कबूतर मंडी लगी होगी, वहाँ जाते हैं। वहाँ आपको ना परिंदे वगैरह दिखाते हैं। अपने परिंदों को मैंने अभी दाना वगैरह डाला है, वहाँ से अभी फारिग हुआ हूँ तो अभी बस निकलने लगा हूँ मंडी की तरफ। आपको दिखा देता हूँ आज अपने परिंदे भी। ये देखें, पहले हमारी ये मुर्गी बैठी है, ये माशाल्लाह से कुड़क हो गई है। इसके नीचे अभी मैं ना आज अंडे रखता हूँ जाके, ये आपको दिखाता हूँ। इसके नीचे ना अंडे रखता हूँ, तो अंडे रख के फिर आपको बताता हूँ। इसी के अंडे हैं तो उसके नीचे आज रख देते हैं। 8 तारीख है आज। तो ये है कि इस महीने के एंड में जो है ना इसने चूज़े निकाल देने हैं। ये अंडे पड़े हुए हैं, ये अंडे जाके ना आज रख देते हैं इसके नीचे, और फिर हम इसे देखेंगे 21 दिन बाद। 8 तारीख का मतलब इस महीने के एंड में ना इसने दे देने हैं। ये यार मैं तूड़ी ले आया हूँ अंडे रखने के लिए। ये अंडे जो है ना प्लास्टिक के मैंने इसके लिए नीचे रखे हुए थे, तो इसने जब अपना कुड़क पक्का कर लिया, अब इसके अपने अंडे जो है ना इसके नीचे इस तरह रख देते हैं। ये इसके नीचे रख देते हैं ये वाले अंडे। बाकी ये अपनी सेटिंग जो है ना खुद करती रहेगी। तेरह अंडे हैं, 13 अंडे इसके नीचे रख रहे हैं। और अब देखेंगे इस महीने के एंड में 21 दिन बाद, तो फिर देखते हैं कि क्या सूरत हाल है, क्या प्रोग्रेस है इसकी। देखो ये मैंने अंडे रख दिए थे, अब ये जा रही है, चीख रही है। अब ये जा रही है अपनी ये सेटिंग शूटिंग करके ना खुद ही बैठ जाएगी। हमने जो है इसे देखना है महीने बाद, 21 दिन बाद, इस महीने के एंड में देखना है। ये जी बैठ गई। और इसके साथ जो मैंने नर लगाया था ना वो भी आपको दिखाता हूँ। इसके साथ जो नर लगा हुआ था वो था ये नर था माशाल्लाह से। अभी कुरिज़ो में है ये भी, तो ये देख लें कुरिज़ो में फुल दुम वगैरह से झाड़ी हुई है, गर्दन के बाल इसने झाड़े हुए हैं। ये देखें ब्लू आइज में है, ये इसके साथ नर था। बाकी जो है ना मंडी जा रहा हूँ, फिर वहाँ पे आपको इंशाल्लाह शो करवाता हूँ। यार हम निकल पड़े हैं घर से, इतवार का दिन है, आप निकल रहे हैं मुल्तान मंडी को जाने के लिए ना। तो वहाँ जाके आज आपको कबूतर मंडी दिखाते हैं मुल्तान की। तो यार मंडी हम आ गए हैं, तो उसकी सूरत हाल हमको दिखाते हैं। गाड़ी लगाने हम साइड पे पार्क करके तो फिर निकलते हैं, फिर दिखाते हैं। हम इतवार का दिन है इसलिए रश बहुत ज़्यादा है। मुज़फ़्फ़र साहब जा रहे हैं आगे आगे। ये हर नस्ल के बैठे हुए हैं इसमें। कबूतरों की और मुर्गियों की ना हर चीज़ ये मिलती है इधर। ये देखें ये बना भी रहे हैं बैठे, हर चीज़ मिल जाती है इधर कबूतरों की। ये भाई आए हुए हैं बेचने कबूतर। देखो बच्चे भी बेचने आए होते हैं अपने ना कबूतर वगैरह। ये देखें ये भी बिकने आए हुए हैं सारे, बहुत सेल हैं, ये मंडी में आए हुए हैं। ये जावा है, जावा
जावा फिंचीज हैं ये। बहुत ही आउट क्लास, बहुत प्यारे लगते हैं ये। बहुत प्यारे लगते हैं ये। अल्बाइनो ब्लैक आइज में है। ये है लक्के। लक्के आ गए हैं लक्के। ये देखें, ये ब्लैक वाले मुझे बड़े पसंद है। इनका मुझे नहीं पता इन्हें क्या कहते हैं, लेकिन चीज़ बड़ी अच्छी है। ये हैं जी डेनिश। ये भी मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। ये जैकोबियन है। डेनिश खड़े हैं, इसमें लगे हैं। जैकोबियन बुरका पोश कहते हैं इसे, जैकोबियन या बुरका पोश। इनका भी नहीं पता कि कौन सी नस्ल है ये। तुझे पता है लेकिन बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। ये भी अच्छे हैं, मुझे तो इनका इतना एक्सपीरियंस नहीं है। ये मेरे ख्याल से इतने महंगे नहीं होते। महंगे नहीं है ये, इतने महंगे नहीं है। आम घरों में जो इस्तेमाल करते हैं ना लोग, वैसे रखते हैं शौक के, वही है, फैंसी नहीं है ये। हाँ, ये लोग एंजॉय कर रहे हैं, दही बल्ले वगैरह खा रहे हैं इधर कबूतरों के बीच में ही। ये इतना बड़ा खोखा लगा हुआ कबूतरों का, ये दही बल्ले एंजॉय हो रहा है सारा इधर ना, खाना पीना, लेन देन, शौक विलोक। इधर पता नहीं क्या हो गया, बहुत रश है, जाके देखते हैं। कबूतर ही सेल हो रहे थे, उसी का रश था। ये चक्कर जर्मन शेफर्ड बैठा है, ये लैब्रा बैठा है, ये छोटा जो पिस्ता होता है वो है, ये जर्मन शेफर्ड है। एक ये पॉइंटर दरम्यान में बैठा हुआ है। इधर पपीज हैं इनके। यार अगर वही एक पपी ले लेते हैं यार पपी ले तो नहीं, लेकिन रखेंगे यहाँ पे यार, कोई सेटअप कर यार। छोटा बहुत है यार, ये माँ के बगैर पता नहीं कैसे रहेगा। तो बहुत अच्छी चीज़। हाँ, चीज़ का और गिलास है। ये हस्की देख, ये हस्की ओरिजिनल का नहीं है, पता नहीं, तो आम लूसी को क्या लग रहा है पता नहीं। ये तितलियाँ, ये डकी भाई आए हुए हैं इधर। ये मुर्गियों के शौकीन यार, इस तरह की क्यों नहीं रखते चीज़ें यार, रखेंगे इस तरह के बिना सेटअप पे। ये भी बड़ी कमाल के हैं, छोटी भाई नीचे बैठे हैं। ये और नस्ल है, ये डक्की भाई की और नस्ल है। ये छोटी भाई वाली नस्ल है। हाँ, चूजे चूजे ये रखने हैं, चूजे चूजे रखने हैं आपने, ये वाले। हाँ यार, ये लग रहे क्यों? ये देख लो, ये पलते नहीं है यार, ये रख लो, ये रख लो। खरगोश ये कितना खूबसूरत है यार, ये ना खुड्डे बहुत मचाते हैं। ये रखने वाली चीज है, इसके लिए यार सेटअप नया बनाओ ना। चूजे सही लग रहे हैं मुझे तो। चूजे कहीं यहाँ पे। ये सफेद टर्की, टर्की टर्की अच्छा पेयर है। ये कहते हैं बड़ा कमाल का जानवर है, जो डालो इसे खा लेता है। ये यार मोर के बच्चे आए हुए, बड़े प्यारे प्यारे हैं। ये देखें, मोर के बच्चे हैं ये।
बहुत प्यारे हैं यार, ये फैंसी चिक्स के हैं ये। यार बता भाई अगर ये बजट में है तो एक ले लो ना यार। एक क्या लें, पता नहीं पलेंगे कि नहीं हमसे। ये यार इधर भी पड़े हुए हैं, धूप में पड़े हैं बेचारे। इनको पता नहीं धूप लगती है कि नहीं लगती, गर्मी लगती है कि नहीं लगती, धूप में ही पड़े रहते हैं ये। जब भी मैंने देखा है इतनी गर्मी में पड़े होते हैं ये। इन्हें धूप नहीं लगती, लगती है धूप इन्हें, क्या वजह? फर्क नहीं पड़ता। आपने रखे हुए हैं? दोस्तों फाइनली घर पहुंच चुके हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा थी आज, दिन के 12 बज रहे हैं। तो नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह मिलते हैं। चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर लाजमी कर दीजिएगा आप। यार उधर ना हमने एक मसला भी हुआ है कि हमने ना वहाँ पे डब देखी हैं दो, तो वो ना थोड़े पाँव से मजबूर थी, मतलब सही तरह से ना चल नहीं सकती थी। तो यार वो लेनी थी लेकिन फिर ले नहीं सके। अब ये है कि 1-2 दिन बाद जाएंगे, वो इंशाल्लाह लेकर आएंगे। उनको ना रेस्क्यू करना है लाजमी, वो ना बहुत बुरी हालत में थी। तो कल परसों तक इंशाल्लाह जाएंगे, वो लेकर आएंगे, वो भी इंशाल्लाह दिखाएंगे। तो आप ये आगे चैनल को ना लाइक और सब्सक्राइब शेयर लाजमी कर दीजिएगा।